बहुत पुरानी हड्डियाँ में हैं। ये मालूम भाई पूरा गला खराब हुआ है। हाँ लैब है, ठीक है ठीक है। ये अभी चाइनीज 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 डॉग कितने दादी 2000 का देगा। इसके अलावा एक ये है जी, ये कौन सा जी? ये लवबर्ड अजगर। ये कॉकटेल शराब वाला कॉकटेल, ये ऑस्ट्रेलियन है हमरो, वो वाली कॉकटेल। ये मोर है, ये सील हो गया 10,000। आज भाई तोते का क्या रेट है? भाई तोते बच्चे क्या रेट है? क्या प्राइस है? 5,000 वो पहला 45 रुपये। बस आप वसूली कर रहे हैं, जो कुछ बेचा खिंचा हुआ है और हम ही के साथ आए थे।